Hello and welcome to Legacy IS Academy. Today in this particular episode, we are going to discuss and we are going to learn what is the meaning of this term Republic is and how is it different from the Independence Day and why these 2 days are celebrated on different dates. Before starting of the discussion, if you are new in this particular channel, please don't forget to subscribe us and please hit this bell icon so that you can get notification whenever our new learning session come on the YouTube. So first important we need to understand this. What this Independence Day is, then what is Constitution Day is, and then what is Republic Day is. Basically, if see dekha jaye to Independence Day we used to celebrate, or we celebrate on 15th of August, and it started from 1947. Constitution Day basically we celebrate on this 26th November. It actually start हुआ था 1949 से, and Republic Day we celebrate on 26 January, तो start हुआ था 1950 में. See the timeline अभी. सबसे पहले start हुआ था Independence Day, उसके बाद start हुआ Constitution Day, that is संविधान दिवस, उसके बाद Republic Day, that is गणतंत्र दिवस. So ये सारी चीजें हम लोग one by one discuss करेंगे कि कैसे these things started in our Indian polity. First, we need to understand is कि what is the difference between these terms, जिसको बोलते हैं colony, mandate, protectorate, dominion and sovereign. इनकी meaning जानना बहुत जरूरी है. First, we need to understand the meaning of these different terms. ये क्या-क्या मतलब है इसका? First important term is colony. Colony basically क्या होता है? Colony is a land of territory that has none or limited political power over its own territory, and the major decisions are being made by the government of the country that has control over the land and the people. Example, before 1947, it was the Britain who has occupied this Indian territory, that is British Indian territory, and that is the reason is India was a colony at that time. So India basically was a colony before this 15th August 1947. So 15 August, that is 15th August 1947, usse pehle India kya tha? Colony tha. Colony ka matlab kya hota hai? For example, ki tomorrow for example, if India occupied another country, and after occupation of that particular territory of any other country, now India is deciding everything about it, then that country will be considered as colony of India. So now you must have understood about it, ki India basically was a colony. India was a colony of Britain before 15th August 1947. Now, it is not the only India which was a colony, other countries were also colony. For example, aapka Australia was a colony, New Zealand was a colony, Indian Empire total, like for example, today's time ka jo bhi aapka Bangladesh, Pakistan, so okay, the Southeast Asian countries, even Canada, these all Sudan, South Africa, all these were British Empire's colony only. Matlab, yahan pe pura jo raj chalta tha, wo kiska chalta tha rule? यहाँ पे ब्रिटेन का रूल चलता था. ब्रिटेन बताता था, ब्रिटेन गवर्नमेंट बताती थी कि व्हाट दिस कंट्रीज नीड टू डू. सो दैट इज नोन एज कॉलोनी. सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस मीनिंग ऑफ दिस टर्म कॉलोनी इज. नाउ वी विल मूव फर्दर, दैट इज मैंडेट. ये मैंडेट का क्या मतलब होता है? मैंडेट बेसिकली टर्म जो प्रचलन में आया था, मैंडेट टर्म्स केम इनटू फैशन ओनली आफ्टर दिस वर्ल्ड वॉर वन. वर्ल्ड वॉर वन के बाद क्या हुआ था कि दीज वर द अवार्डेड टू विक्टोरियस पावर्स. मैंडेट्स वर दोज टेरिटोरीज व्हिच वाज अवार्डेड टू द विक्टोरियस पावर्स आफ्टर दिस वर्ल्ड वॉर वन बाय द लीग ऑफ नेशन. ये लीग ऑफ नेशन क्या है? लीग ऑफ नेशन इज नथिंग बट अर्लियर जो आपका यूनाइटेड नेशन था, दैट इज लीग ऑफ नेशन. लीग ऑफ नेशन है, यही बाद में जाके यूनाइटेड नेशन बन गया आफ्टर वर्ल्ड वॉर सेकेंड. तो फॉर एग्जाम्पल फ्रांस जो था, फ्रांस को सीरिया मिल गया इन द फॉर्म ऑफ मैंडेट. ब्रिटेन को फलस्तीन मिल गया एज ए मैंडेट. मतलब वर्ल्ड वॉर वन के बाद जो जो विक्टोरियस पावर्स थे, दे हैव डिवाइडेड द टेरिटोरी. फॉर एग्जाम्पल जैसे फॉर एग्जाम्पल फ्रेंच गवर्नमेंट को सीरिया मिल गया, एंड ब्रिटिश गवर्नमेंट को फलस्तीन मिल गया. ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑल्सो टॉक मेसोपोटामिया. And some countries they became independent, like Saudi Arabia became and Turkey, these became independent. So mandate का मतलब, I hope you understood, एक बड़ा सा territory था. Okay, for example, Ottoman Empire वाला पूरा area. For example, just I am giving you an example. And after World War One, जो भी victorious powers थी, these victorious powers has divided that land, okay, among each others. That is known as mandate. उसके बाद है protectorate. क्या था? What is the meaning of protectorate term? Yes. Protectorate term means protect करना. मतलब I have given a promise to protect someone. That is protectorate. Correct?
सो प्रोटेक्टरेट बेसिकली इज दे आर सिमिलर टू मैंडेट इन दैट दे आर ऑल्सो वीक और लेस एडवांस नेशंस एंड दिस प्रोटेक्टरेट क्या होता था कि फॉर एग्जाम्पल दिस नेपाल इफ आई एम से नेपाल प्रोटेक्टरेट स्टेट है तो इंडिया इज गिविंग द प्रोटेक्शन टू द नेपाल दैट इज प्रोटेक्टरेट स्टेट तो लोकल ऑटोनॉमी विल बी देयर लोकल ऑटोनॉमी विल बी देयर इन दैट पर्टिकुलर कंट्री बट डिफेंस के लिए उनके पास आर्मी नहीं होता है सो इन दैट मैटर में क्या होता है कि अदर कंट्रीज दे आर एक्चुअली गिविंग दैट प्रोटेक्शन टू दैट ओके कंट्री दैट इज प्रोटेक्टरेट स्टेटस सो जनरली एक्चुअली क्या होता है दे हैव सम डिग्री ऑफ लोकल ऑटोनॉमी बट उनका जो फॉरेन अफेयर्स है एंड डिफेंस है दैट वर हैंडल्ड बाय द प्रोटेक्टिंग पावर एग्जाम्पल आपको बता दू लाइक सिक्किम अर्लियर सिक्किम वॉज नॉट ए इन पार्ट ऑफ इंडिया इट वॉज नॉट ए पार्ट ऑफ इंडियन स्टेट तो उस समय जो सिक्किम था जो चुग्याल डायनेस्टी के टाइम पे था उस एंड बिफोर ड्यूरिंग ब्रिटिश टाइम ओनली सिक्किम क्या हुआ प्रोटेक्टरेट हो गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट एट दैट टाइम जो यहाँ पे इंडिया में थी ब्रिटिश गवर्नमेंट वॉज गिविंग द प्रोटेक्शन टू द सिक्किम दैट इज प्रोटेक्टरेट स्टेट नेपाल भूटान इवन नेपाल एंड भूटान दे आर नॉट प्रोटेक्टरेट स्टेट्स बट सम हाउ इंडिया एक्चुअली प्रोवाइड देम सम प्रोटेक्शन ओके रिसेंटली ओनली देर इज सम चेंजेस हैपेंड बिटवीन द रिलेशनशिप बिटवीन इंडिया एंड नेपाल और इंडिया एंड भूटान बट सम हाउ देयर फॉरन अफेयर्स एंड डिफेंस दे आर बेसिकली इन्फ्लुएंस्ड बाई द इंडियन पॉलिसी ओनली तो दैट इज प्रोटेक्टरेट इज लाइक फॉर एग्जाम्पल दिस सिक्किम दैट इज प्रोटेक्टरेट स्टेट इज करेक्ट सो सिक्किम में क्या होगा एट दैट टाइम अभी तो राइट नाउ सिक्किम इज ए इंडियन स्टेट पहले ये इंडियन स्टेट नहीं था एट दैट टाइम जो सिक्किम को टोटल जो प्रोटेक्शन था वो कौन प्रोवाइड करता था ब्रिटिश गवर्नमेंट थी जो यहाँ पे इंडिया में क्योंकि इंडिया वॉज ए कॉलोनी एंड आफ्टर दैट 1947 के बाद फिर से इंडियन गवर्नमेंट जो थी इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट दैट स्टार्ट प्रोवाइडिंग द प्रोटेक्शन तो बेसिकली तीन इंपॉर्टेंट जो एरियाज होते हैं जहां पे जो प्रोटेक्टेड स्टेट्स होते हैं दे आर नॉट हैविंग ऑटोनॉमी वो तीन इंपॉर्टेंट एरियाज कौन कौन से हैं लाइक फॉर एग्जांपल फॉरेन अफेयर्स एक एरिया है सेकंड एरिया है फॉर एग्जांपल डिफेंस एंड थर्ड एरिया है दैट इज कम्युनिकेशन दीज आर द एरियाज आर देयर जहां पे प्रोटेक्टेड स्टेट्स दे आर नॉट हैविंग दैट मच ऑफ ऑटोनॉमी बट इन अदर एरियाज दे आर कंप्लीटली ऑटोनॉमस फॉर एग्जाम्पल जो भी उनको जो लोकल पॉलिसीज दे नीड टू ओके फॉर्म दे कैन फॉर्म दोज लोकल पॉलिसीज आई होप यू अंडरस्टूड दिस टर्म प्रोटेक्टरेट इज सेकेंड टर्म डोमिनियन डोमिनियन क्या होता है बेसिकली डोमिनियन एक्चुअली एक्सक्लूसिवली ये ब्रिटिश टर्म है टू रिफर टू देयर फॉर्मर कॉलोनीज विच हैड अचीव्ड अ डिग्री ऑफ इंडिपेंडेंस बट स्टिल दे एक्नोलेज्ड ब्रिटिश सुप्रीमेसी दैट इज डोमिनियन करेक्ट डोमिनियन का क्या मतलब हुआ डोमिनियन का सिंपल मतलब यही होता है कि जो भी पहले ब्रिटिश की कॉलोनी थी एंड आफ्टर वर्ल्ड वॉर सेकेंड धीरे धीरे दोज ब्रिटिश कॉलोनीज दे स्टार्ट बिकमिंग इंडिपेंडेंट और ब्रिटिश गवर्नमेंट स्टार्ट लिविंग दोज कॉलोनीज एंड लेटर दे बिकेम द डोमिनियंस डोमिनियंस का सिंपल है कॉमनवेल्थ ऑफ जो नेशंस होते थे वो उनके पार्ट रहेंगे एंड दे आर गोइंग टू एक्सेप्ट देयर किंग और क्वीन लाइक ब्रिटिश किंग और क्वीन एज द हेड ऑफ द स्टेट ऑफ दैट पर्टिकुलर कंट्री लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर हम ये बोले कि इंडिया इज डोमिनियन स्टेट अगर हम बोले कि इंडिया इज अ डोमिनियन स्टेट इट सिंपली मींस दैट कि जो हेड ऑफ द स्टेट जो इंडिया को होगा दैट हेड ऑफ द स्टेट विल बी क्वीन ऑफ ब्रिटेन ओनली बट सिंस टुडे इंडिया इज नॉट ए डोमिनियन स्टेट ये चीज आपको ध्यान रखनी है सो डोमिनियन जैसे फॉर एग्जांपल कौन कौन से थे इंडिया था डोमिनियन साउथ अफ्रीका कनाडा ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड ये ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड कनाडा ये तो आज भी डोमिनियन स्टेट है ओके बिकॉज इनके यहाँ जो हेड ऑफ द स्टेट होता हैड ऑफ द स्टेट कोई और नहीं है बल्कि जो ब्रिटेन की क्वीन है एलिजाबेथ सेम लेडी इज द हेड ऑफ द स्टेट है दैट इज देयर बट इंडिया नाउ इंडिया इज नॉट ए डोमिनियन नाउ इंडिया इज कंप्लीट इंडिपेंडेंट कंप्लीट रिपब्लिक बिकॉज हमारे पास खुद का हेड ऑफ द स्टेट है दैट इज प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बट एक बात आपको ध्यान रखना है कि वेन दिस 15 अगस्त 1947 को जब इंडिया आजाद हुआ था इंडिपेंडेंस डे हुआ था एट दैट टाइम हम लोग डोमिनियन ही थे हमारे पास खुद का हेड ऑफ द स्टेट नहीं था सो वी रिमेन डोमिनियन फ्रॉम 15 अगस्त 1947 से कब तक 25 जनवरी 1950 तक हम लोग क्या थे डोमिनियन ही थे आई मीन पाकिस्तान वाज डोमिनियन ऑफ दिस ब्रिटेन टिल 1956 हम लोग डोमिनियन थे टिल 25 जनवरी 1950 उसके बाद 26 जनवरी 1950 को वी बिकेम रिपब्लिक एंड आफ्टर रिपब्लिक वी वर हैविंग अवर ओन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया दैट वाज हेड ऑफ द स्टेट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद
ये चीज शायद आपको पता ना हो कि इंडिया आफ्टर गेटिंग इंडिपेंडेंस 15 अगस्त 1947 इट वॉज ए डोमिनियन स्टेट। दैट मीन्स वी वर हैविंग देयर किंग, उस समय जो किंग थे किंग जॉर्ज सिक्स, ही वॉज हेड ऑफ द स्टेट, ही ओके ऑफ इंडिया। बट कब तक? ओनली टिल 25th जनवरी 1950। सो नाउ डोमिनियन यू मस्ट हैव अंडरस्टूड। नाउ नाउ नेक्स्ट इज व्हाट इज सॉवरेंटी बेसिकली मीन्स। सॉवरेंटी मीन्स क्या होता है? सॉवरेंटी बेसिकली मीन्स इट इज द फुल राइट एंड पावर ऑफ ए गवर्निंग बॉडी ओवर इटसेल्फ विदाउट एनी इंटरफेरेंस फ्रॉम आउटसाइड सोर्स और बॉडीज। सॉवरेंटी सिंपली मीन्स होता है कि जब कोई कंट्री अपनी इंटरनल मैटर्स में एज वेल एज एक्सटर्नल मैटर्स में, इन बोथ मैटर्स में दैट कंट्री इज इंडिपेंडेंट, दैट इज नोन एज सॉवरेंटी। दैट मीन्स दे कैन मेक देयर ओन इंटरनल पॉलिसी, दे कैन मेक देयर ओन फॉरेन पॉलिसी विदाउट एनी इंफ्लुएंस, विदाउट एनी आउटसाइड इंफ्लुएंस, करेक्ट? दैट इज सॉवरेंटी। सो इंडिया इज अ सॉवरन नाउ, यस इंडिया इज अ सॉवरन। अगर हम अपने प्रीएम्बल में भी पढ़ेंगे तो वहां पे लिखा होता है इंडिया इज अ सॉवरन कंट्री, सॉवरन सोशल सेकुलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, करेक्ट? सो सॉवरन आपको समझ में आएगा जो कंप्लीट इंडिपेंडेंट है, कंप्लीट। ऐसे सॉवरन स्टेट होता है, इस पे यूपीएससी प्रीलिम्स में दिस ईयर क्वेश्चन भी आया था, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सॉवरन स्टेट मींस। सॉवरन स्टेट में क्या होता है? स्टेट में बॉडी ऑफ पीपल होना चाहिए, ऑक्यूपाइंग ए डिफाइंड टेरिटोरी होना चाहिए, एंड ऑर्गेनाइज्ड पॉलिटिकली एंड हैविंग पावर टू मेक एंड इन्फोर्स लॉ विदाउट कंसेंट ऑफ हायर अथॉरिटी। विदाउट कंसेंट ऑफ हायर अथॉरिटी मीन्स आउटसाइड वर्ल्ड से। आउटसाइड वर्ल्ड फॉर एग्जाम्पल यूनाइटेड नेशन, रसिया और यूएसए, इनसे कहीं से हमको कंसेंट लेने की जरूरत नहीं है, हम अपने लॉ खुद बना सकते हैं बिना किसी प्रेशर के, उसको बोलते हैं सॉवरन स्टेट। सो इंडिया सॉवरन स्टेट है या नहीं? Answer is yes, India is also a sovereign state. I hope now you understood the difference between colony, mandate, protectorate, dominion and sovereign. Now, one why when we are going to discuss here is ki before 15th August 1947 India kya tha? India a colony tha. Before 15th August 1947 India colony tha. So India was a colony of Britain. Itna baat clear hai. उसके बाद क्या हुआ कि इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट वाज पास्ड 1947। दिस एक्ट वाज पास्ड वेयर? ब्रिटिश पार्लियामेंट में। जो ये एक्ट है, ये एक्ट पास हो गया ब्रिटिश पार्लियामेंट में, करेक्ट? इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, व्हेन दिस एक्ट वाज पास्ड इन ब्रिटिश पार्लियामेंट, उस समय क्या हुआ कि जो अपना जो इंडियन टेरिटोरी था, इट वॉज डिवाइडेड क्या इंडिया एंड पाकिस्तान दो टेरिटोरी में, एंड दे बिकेम टू सेपरेट डोमिनियन। So, जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 है, इसी के बाद क्या हुआ, इंडिया एंड पाकिस्तान बिकेम टू सेपरेट डोमिनियन। हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे इसके बारे में। उसके बाद क्या हुआ, ड्राफ्टिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट हो गया, ड्राफ्टिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट हो गया, और ये कॉन्स्टिट्यूशन बनने में आपको कम से कम 2 ईयर्स 11 मंथ एंड 18 डेज लगा टोटल, करेक्ट? और उसके बाद क्या हुआ कि दिस कॉन्स्टिट्यूशन वॉज एडॉप्टेड कब? 26 नवंबर 1949 को। उसके बाद दिस कॉन्स्टिट्यूशन वॉज अडॉप्टेड 26 नवंबर 1949। एडॉप्ट हुआ है, इफेक्ट में नहीं आया है। एडॉप्ट मीन्स हमने खुद को दिया है ये कॉन्स्टिट्यूशन। यही 26 नवंबर 1949 बेसिकली बिकेम द कॉन्स्टिट्यूशन डे, संविधान दिवस, करेक्ट? यही 26 नवंबर 1949 बेसिकली बिकेम द कॉन्स्टिट्यूशन डे और संविधान दिवस। Now, 26 जनवरी 1950 को इंडिया बिकेम द रिपब्लिक, करेक्ट? इसी 26 जनवरी 1950 को देन इंडिया बिकेम द रिपब्लिक। हम लोग डिस्कस करेंगे व्हाई वी हैव चूजन दिस डेट 26 जनवरी 1950। हमने उसी दिन 26 नवंबर 1949 को ही क्यों नहीं, वी हैव केम इनटू इफेक्ट दिस एंटायर कॉन्स्टिट्यूशन, हमने क्यों इतना वेट किया, वी विल डिस्कस दैट लेटर। सबसे पहले डिस्कस करना है कि व्हाट दिस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट बेसिकली है। ये इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट क्या है? ये इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट बेसिकली इट रिसीव्ड द रॉयल असेंट। रॉयल असेंट मींस ब्रिटेन में, जो ब्रिटेन में उस समय जो किंग थे किंग जॉर्ज सिक्स, तो उन्होंने असेंट दिया था आफ्टर पासिंग फ्रॉम बोथ हाउसेस, हाउस ऑफ कॉमन्स एंड हाउस ऑफ लॉर्ड। जैसे अपने यहां क्या होता है कि व्हेनेवर वी पास द बिल, बिल नीड टू बी पास फ्रॉम लोकसभा एंड राज्यसभा, उसके बाद ये क्या होगा, दिस बिल विल गो टू द प्रेसिडेंट एंड देन प्रेसिडेंट विल गोइंग टू गिव द असेंट। सेम वे दिस असेंट वॉज गिवन टू द इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट कम 18th जुलाई 1947 को, एंड इट वॉज बेसिकली बेस्ड ऑन द माउंट बेटन प्लान।
मॉडर्न हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा माउंटबेटन प्लान, और जिसको बोलते थर्ड जूट प्लान, जो जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट है ये बेसिकली किसके बेसिस पे है, माउंटबेटन प्लान और थर्ड जूट प्लान के बेसिस पे। एंड इट वाज एन एक्ट ऑफ ब्रिटिश पार्लियामेंट दैट पार्टीशन इंडिया इनटू टू इंडिपेंडेंट डोमिनियन, दैट इज इंडिया एंड पाकिस्तान। दो डोमिनियन निकल के आए आफ्टर दिस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट केम, एंड पाकिस्तान बिकेम इंडिपेंडेंट ऑन 14th of August एंड इंडिया बिकेम इंडिपेंडेंस ऑफ 15th of August 1947। और जो मोहम्मद अली जिन्ना है, ही वाज अपॉइंटेड एज पाकिस्तान गवर्नर जनरल, एंड इंडिया के गवर्नर जनरल कौन बने, लॉर्ड माउंटबेटन। एक बार बोला भी गया था कि लॉर्ड माउंटबेटन को ही पाकिस्तान का भी गवर्नर जनरल बना दो, व्हाई वी आर नॉट मेकिंग लॉर्ड माउंटबेटन ऑल्सो द गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान ऑल्सो, मतलब इंडिया का भी और पाकिस्तान का भी। देन मोहम्मद अली जिन्ना ने बोला कि इफ ही इज द सेम पर्सन इज गवर्नर जनरल ऑफ बोथ द कंट्रीज, इफ वॉर हैपेंड बिटवीन दिस टू कंट्रीज, देन माउंटबेटन इज गोइंग टू टेक द साइड ऑफ विच कंट्री, प्रॉब्लम आ जाएगा। तो क्या हुआ कि मोहम्मद अली जिन्ना ही बिकेम द ही वॉज अपॉइंटेड एज द पाकिस्तान गवर्नर जनरल एंड लॉर्ड माउंटबेटन बिकेम इंडिया गवर्नर जनरल। इनको किसने अपॉइंट किया था, इनको अपॉइंट किया था ब्रिटिश किंग ने, ब्रिटिश किंग ने किया था। क्यों? बिकॉज टिल 1950 1950 इंडिया वाज ए डोमिनियन ओनली स्टेटस। तो पूरा जो भी अपॉइंटमेंट हुआ किसने किया, हेड ऑफ द ब्रिटेन ओनली, हेड ऑफ द ब्रिटेन कौन था उसमें, किंग जॉर्ज सिक्स ओनली। क्लियर दिस मच? उसके बाद समटाइम्स कुछ यूपीएससी वाले स्टूडेंट हैं और कुछ लोग ये बोलते हैं कि अगर बिकॉज दिस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 है, दिस वॉज पास्ड बाई द ब्रिटिश पार्लियामेंट, करेक्ट, दिस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट है, इट वॉज पास्ड बाई द ब्रिटिश पार्लियामेंट। वो बोल रहे हैं कि वॉट, उनके मन में क्या क्वेश्चन आता है कि इफ टूडे ब्रिटिश पार्लियामेंट एक्चुअली अमेंड दिस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट और रिपील दिस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, तो क्या इंडिया फिर से कॉलोनी बन जाएगा ब्रिटेन का और इंडिया विल नॉट गोइंग टू रिमेन एज इंडिपेंडेंट कंट्री। ये क्योंकि उनको क्या, उनका क्वेश्चन है कि सिंस दिस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 है, इट वाज पास बाय ब्रिटिश पार्लियामेंट ओनली, करेक्ट, सो सिंस इट वाज पास बाय द ब्रिटिश पार्लियामेंट, और उनका क्वेश्चन ये है कि अगर आज ब्रिटिश पार्लियामेंट इस पर्टिकुलर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट को खारिज कर दे, रिपील कर दे, तो क्या इंडिया इंडिपेंडेंट रहेगा या इंडिया बिकेम द कॉलोनी अगेन। आई विल आंसर दिस क्वेश्चन इन द लेटर ओके स्लाइड्स, आई विल आंसर दिस। सो क्या हुआ, अभी ब्रिटिश रूल एंडेड हो गया, जब इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 केम तो ब्रिटिश रूल जो था वो खत्म हो गया, इट एंडेड। अब वायसराय, ये वायसराय कोई और नहीं था, ही वाज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ, जो वायसराय था ही वाज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ ब्रिटेन, किंग और क्वीन जो उनके हेड ऑफ द स्टेट है उसका भी रिप्रेजेंटेटिव था। सिंस नाउ इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट केम, सो वायसराय की जरूरत खत्म हो गई, सो नाउ नो वायसराय आफ्टर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, गवर्नर जनरल विल रिमेन देयर, क्योंकि गवर्नर जनरल क्या था, ही वाज वर्किंग ओके एज ए प्रेसिडेंट, आप समझ सकते हो यहां पे इंडिया में, करेक्ट, सो गवर्नर जनरल वाज देयर। टू डोमिनियन आ गए, जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट था, आफ्टर दैट क्या हुआ उसका, व्हाट इज द रिजल्ट आफ्टर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 केम, कि ब्रिटिश रूल एंड हो गया, वायसराय का पोस्ट खत्म कर दिया गया, गवर्नर जनरल का पोस्ट रहा जिसमें लॉर्ड माउंटबेटन बिकेम द गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया एंड मोहम्मद अली जिन्ना बिकेम द गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान। सो टू डोमिनियन आए, वो टू डोमिनियन कौन से थे, इंडिया एज वेल एज पाकिस्तान। अभी ये होता कि सिंस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट केम, और जो अभी कॉन्स्टिट्यूशन बनने में टाइम लगेगा, कॉन्स्टिट्यूशन कब बनेगा जाके, 26 नवंबर 1949 को अडॉप्ट होगा, और पूरा कॉन्स्टिट्यूशन जो संविधान है इट केम इन टू इफेक्ट ओनली 26 जनवरी 1950। उस टाइम तक जो गवर्नमेंट है इंडिया में वो किस लॉ के आधार पे, ऑन व्हाट बेसिस ये गवर्नमेंट रन करेगी, सो एट दैट टाइम इंडिया जो गवर्न हो रही थी किस बेसिस पे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बेसिस पे ही गवर्नमेंट वॉज रनिंग इन इंडिया, करेक्ट, एंड कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाया गया। ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का क्या काम था, टू ड्राफ्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, टू ड्राफ्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज क्रिएटेड। नाउ व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशन डे इज, अभी हम पढ़ेंगे कॉन्स्टिट्यूशन डे क्या है, कोई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आया, उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने क्या किया, दे ड्राफ्टेड द कॉन्स्टिट्यूशन, करेक्ट, सो
कॉन्स्टिट्यूशन वॉज अडॉप्टेड ऑन दिस कॉन्स्टिट्यूशन डे. ये कॉन्स्टिट्यूशन डे कौन सा था? 26 नवंबर 1949. इस डे को कॉन्स्टिट्यूशन वॉज अडॉप्टेड. एंड देन फ्यू प्रोविजन केम इन टू इफेक्ट. कौन कौन से वो प्रोविजन थे जो उसी दिन 26 नवंबर 1949 को, दोज प्रोविजन विच केम इन टू इफेक्ट ओनली ऑन 26 नवंबर 1949. फ्यू प्रोविजन थे क्योंकि उस समय सबसे जरूरत क्या थी, क्योंकि पार्टीशन हुआ था तो सिटीजनशिप का प्रॉब्लम था. तो जो सिटीजनशिप रिलेटेड जो आर्टिकल थे दैट केम इन टू इफेक्ट. हमको प्रेसिडेंट का इलेक्शन चाहिए था, प्रेसिडेंट चाहिए था, तो सम प्रेसिडेंट रिलेटेड आर्टिकल्स केम इन टू इफेक्ट. हमको इलेक्शन कमीशन चाहिए था बिकॉज हमको इलेक्शन चाहिए, सो दैट आर्टिकल्स केम इन टू इफेक्ट. सो दीज फ्यू प्रोविजंस केम इन टू इफेक्ट. सो कौन कौन से आर्टिकल्स केम इन टू इफेक्ट, विच वन आर्टिकल्स, दोज हु केम इन टू इफेक्ट ऑन दिस 26 नवंबर 1949, दे वर मेंशन वेयर, दे वर मेंशन इन अंडर आर्टिकल 394. कब हुआ ये लोग कब मेंशन थे? अंडर आर्टिकल 394 में मेंशन है. क्वेश्चन आता है ना कहां पे लिखा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है पूरा कॉन्स्टिट्यूशन इट केम इन टू इफेक्ट ऑन 26 जनवरी 1950. कहां लिखा है ये चीज, तो वो चीज हम आपको बताएंगे आज. ओके, सो व्हेन वी रीड दिस आर्टिकल नंबर 394, तो इस आर्टिकल नंबर 394 में हमको पता चलेगा, इस आर्टिकल 395 में लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है कि रिमेनिंग प्रोविजन ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन दे शैल कम इन टू फोर्स ऑन 26th day of January 1950, विच डे इज रिफर्ड इन टू इन दिस कॉन्स्टिट्यूशन एज कमेंसमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. सो कमेंसमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो डेट था 26 जनवरी 1950, ये बेसिकली मेंशन कहां पे है? आर्टिकल नंबर 394 में. और इसी आर्टिकल 394 में ये भी मेंशन है कि विच आर दोज आर्टिकल नंबर्स विच केम इनटू इफेक्ट ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन डे इटसेल्फ, दैट इज 26 नवंबर 1949. वो है आपके आर्टिकल 5, 6, 7, 8, 9. ये सारे आर्टिकल कौन से? सिटीजनशिप रिलेटेड है. आर्टिकल नंबर 60 ये प्रेसिडेंट की जो ओथ है उससे रिलेटेड है. देन 324, 360, ये सारे आर्टिकल जो कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे दैट केम इनटू इफेक्ट ऑन 26 नवंबर 1949. बाकी पूरा संविधान जो है वो कब आया इफेक्ट में? 26 जनवरी 1950. और ये डेट कहां पे मेंशन है? दिस डेट इज मेंशन अंडर दिस आर्टिकल 394 ओनली. और दिस 26 नवंबर 1949 डेट कहां पे है? इट इज मेंशन इन अवर प्रीएम्बल. अगर प्रीएम्बल में लिखो तो क्या लिखा है ये? दिस इज मेंशन, देखो कि इन अवर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली दिस 26 डे ऑफ नवंबर 1949 डू हियर बाई अडॉप्ट इनएक्ट एंड गिव टू अवर सेल्फ दिस कॉन्स्टिट्यूशन. तो ये प्रेम्बल में लिखा हुआ है 26 नवंबर 1949 एंड इसी दिन को हम लोग संविधान दिवस बनाते हैं, दैट इज कॉन्स्टिट्यूशन डे वी सेलिब्रेट हियर. अंडरस्टूड दिस? आगे बढ़ते हैं. वो वाला भी क्वेश्चन अभी सॉल्व नहीं हुआ कि अगर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट जो 1947 है अगर ये रिपील कर दिया जाए बाय ब्रिटिश पार्लियामेंट से तो इंडिया इंडिपेंडेंट रहेगा या नहीं, वो हम डिस्कस करते हैं अभी. सो व्हाई दिस 26 जनवरी 1950 क्यों चूज किया गया? बिकॉज 26 जनवरी को चूजन एज द ऑफिशियल इनेक्टमेंट डेट एज टू कमेमोरेट दिस पूर्ण स्वराज कंप्लीट सेल्फ रूल डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस बाई इंडियन नेशनल कांग्रेस इन 1930 में. अगर आप हिस्ट्री में पढ़ोगे लाहौर सेशन हो रहा था, उस लाहौर सेशन में जवाहरलाल नेहरू वाज द प्रेसिडेंट, उस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने बोला था इस समय कि हम 26 जनवरी को क्या कर लेंगे, पूर्ण स्वराज ले लेंगे. लेकिन पूर्ण स्वराज हमको मिला नहीं, वो हमको मिला 15 अगस्त 1947 को ही. तो उस डेट को कमेमोरेट करने के लिए, सेलिब्रेट करने के लिए दिस 26 जनवरी डेट वाज चूजन एक्चुअली. नाउ नेक्स्ट थिंग जो आपको सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि आर्टिकल 395 अगर हम पढ़ेंगे, आर्टिकल 395, इस आर्टिकल 395 में दो चीजें की गई थी सबसे इंपॉर्टेंट, वो कौन सी थी? एक तो ये थी कि जो आपका इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट है, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947, ये रिपील कर दिया गया था. और दूसरा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 था, इसको भी रिपील कर दिया गया था. अब आपको आंसर मिल गया होगा कि अंडर आर्टिकल 395 जिस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 विच वाज पास्ड बाय द ब्रिटिश पार्लियामेंट, इट वाज रिपील्ड बाय दिस आर्टिकल 395. इसलिए है कि अब ब्रिटिश पार्लियामेंट इस इंडियन इंडिपेंडेंस को रिपील कर ही नहीं पाएगी बिकॉज इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट तो है ही नहीं, इट इज ऑलरेडी रिपील्ड अकॉर्डिंग टू द आर्टिकल नंबर 395 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन.
अंडरस्टूड दिस? तो दिस ऑलरेडी हैव बीन रिपील्ड एक्चुअली बाय दिस आर्टिकल 395. सो दिस आर्टिकल 395 से ही क्या हुआ कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 एंड इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 ऑल आर एक्चुअली दे वर रिपील्ड, दे वर एबोलिस्ड. अब ब्रिटिश गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती अपना, हम लोग हमेशा सॉवरन रहेंगे. अंडरस्टूड दिस? ये बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है. सो यू मस्ट बी अवेयर अबाउट इट कि कहां लिखा है कि इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट रिपील हुआ और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट रिपील हुआ, इट वॉज इन 395. और उसके बाद जो भी आफ्टर 26 जनवरी 1950 से जो अपना गवर्नमेंट है वो कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पे ऑन द बेसिस ऑफ अवर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट रनिंग. और इंडिया प्रोक्लेम्ड दिस सॉवरन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ये न्यूज़पेपर में भी आ गया था उस समय, करेक्ट. राजेंद्र प्रसाद बिकेम द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एंड 26 जनवरी 1950. उस समय द टर्म, जो दो टर्म थे जो कि सोशलिस्ट एंड सेकुलर, दे वर नॉट पार्ट ऑफ अवर दिस प्रीएम्बल, दीज वर एडेड लेटर ओनली आफ्टर दिस 42nd अमेंडमेंट 1976 ओनली. वी विल डिस्कस दैट लेटर नाउ. तो एक चीज आपको ध्यान रखना है कि टिल 14th अगस्त 1947, टिल कब से स्टार्ट से लेकर टिल 14th अगस्त 1947 तक हमारे पास वॉसराय और गवर्नर जनरल दोनों थे. वी वर हैविंग बोथ वॉसराय एज वेल एज गवर्नर जनरल. एंड वो कौन से कौन इंसान था? लॉर्ड माउंटबेटन वाज वॉसराय एज वेल एज गवर्नर जनरल. कब तक? टिल 14th अगस्त 1947. उसके बाद इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट केम, सो तब वॉसराय का जो पावर था वो हट गया. द वॉसराय पोजिशन हैज बीन एबॉलिश्ड, ओनली गवर्नर जनरल रिमेन. सो फ्रॉम 15th अगस्त 1947 से लेके टिल 21st जून 1948 तक लॉर्ड माउंटबेटन रिमेन गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया. उसके बाद 21st जून 1948 से लेकर 25th जनवरी 1950 तक गवर्नर जनरल कौन से थे? सी राजगोपालाचारी. समझ गए? सी राजगोपालाचारी रिमेन गवर्नर जनरल. उसके बाद क्या हुआ? 26 जनवरी 1950 को जो अवर कंट्री था इट बिकेम इंडिपेंडेंट. इंडिपेंडेंट तो पहले ही हो गया था. दिस 26 1950 को अपना जो कंट्री था वो रिपब्लिक हो गया था. और रिपब्लिक में क्या हुआ, जो अपने प्रेसिडेंट थे वो कौन बन गए? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिकेम द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया फ्रॉम 26 नवंबर 1950. और यहीं पे हम लोग अब डोमिनियन नहीं रहे. वी वर नॉट ए डोमिनियन एट ऑल, वी रिमेन कंप्लीट सॉवरन स्टेट. That means we were having our own head of the state is, we became complete republic. Republic simply means we were having head of the state. That head of the state was elected either direct or indirect. अपने केस में जो head of the state है वो elected है but indirectly elected है. तो उसका meaning of republic यही होता है. दूसरा meaning republic का क्या होता है? तो first meaning republic का क्या हुआ कि जो head of the state है ये कौनों से? ये elected होने चाहिए. Second meaning क्या होता है republic का? कोई प्रिविलेज क्लास नहीं होनी चाहिए. नो प्रिविलेज क्लास. ऐसा नहीं है कि कुछ सीटें जो है ना किसी परिवार के लिए रिजर्व कर दी जाए. नहीं, कोई प्रिविलेज क्लास नहीं चाहिए. एंड थर्ड इंपॉर्टेंट मीनिंग ऑफ रिपब्लिक मींस जितने भी पब्लिक पोस्ट हैं, जितने भी पब्लिक पोस्ट हैं दे आर ओपन टू एवरीवन. दे आर ओपन टू एवरीवन, दैट मींस दे आर नॉट रिजर्व टू पर्टिकुलर और फ्यू फैमिलीज ओनली. ऐसा कुछ नहीं है. इसको बोलते हैं रिपब्लिक. एंड दैट इज द रीजन इज ऑन 26 जनवरी 1950 इंडिया बिकेम रिपब्लिक. आई होप यू अंडरस्टूड. सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एज वेल एज लाइक आवर वीडियो एज वेल एज शेयर विथ योर फ्रेंड्स. थैंक यू.